वह मंदिर जिसकी ईंटें पानी पर तैरती हैं और जो किसी भी भूकंप को झेल सकता है। यह काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर जो भगवान शिव को समर्पित है। मंदिर के गर्भालयम की ईंटें इतनी हल्की हैं कि वे पानी पर तैरने में सक्षम है। यह तेलंगाना के मुलुगु जिले में स्थित है। मंदिर का निर्माण 12वीं शताब्दी में रेचेरला रुद्र द्वारा किया गया था और मंदिर का नाम मूर्तिकार रामपा के नाम पर रखा गया है। मंदिर के नींव के कारण उस पर भूकंप का कोई असर नहीं होता। इसका निर्माण सैंडबॉक्स तकनीक से किया गया है, जिसमें नींव डालने के लिए खोदे गए गड्ढे को रेत चूने, गुड़ और करक्या के मिश्रण से भरा जाता। सैंडबॉक्स तकनीक आधुनिक तकनीकों की तुलना में लंबे समय तक चलने वाली और अधिक फायदेमंद है।